तो हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दोस्तों अगर आप किसी भी पर्सन से अगर कॉल पे बात करते हो, मान लीजिए हम किसी भी पर्सन से इस तरीके से अब यहाँ पे नंबर डायल करते हैं। उसके बाद से दोस्तों हम जब बात करते हैं उस पर्सन से दोस्तों यहाँ पे हमारा जो है आवाज़ नहीं आता है। तो इस तरीके का प्रॉब्लम अगर आपके भी मोबाइल में आता है, अगर बात करते समय आपके मोबाइल पे आवाज़ नहीं आता है, तो दोस्तों उसको कैसे सही कर पाओगे, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, एक छोटा सा काम, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सबसे पहले दोस्तों अगर आपको कॉल करते समय यानी कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं आती है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको सेटिंग में प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि आप अच्छे नेटवर्क में नहीं होते हो, तो ही आपको ऐसा दिक्कत होता है। या फिर दोस्तों क्या होता है, मान लीजिए आप जब भी कॉल किसी को किए रहते हैं, वहाँ पे एक म्यूट का ऑप्शन भी हो जाता है, तो आवाज़ इधर से उधर नहीं होता है, ठीक है। दूसरा दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे इस तरीके से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हो वाइब्रेट का ऑप्शन भी है। इस ऑप्शन पे आपको इस तरीके से क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे वाइब्रेट भी आता गया, और ठीक है यहाँ पे देख सकते हो म्यूट हो जाता है, तो आपको आवाज़ सुनाई नहीं पड़ता है। दूसरी बात दोस्तों, सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे, मोबाइल की सेटिंग में आ जाएंगे। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो होता है, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं दोस्तों तो हमारा सब कुछ यहाँ पे फुल कर देना है, ठीक है, सब कुछ फुल कर देते हैं। और दोस्तों यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन अगर आप होगा तो यहाँ पे ऑन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये सब सारे स्मार्ट को आपको यहाँ से स्मार्ट पे रहने का है। उसके बाद से यहाँ पे आप ये दोस्तों आपको जो होता है इक्वलाइजर, ये आपको सॉन्ग करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो इंक्रीज इनकमिंग रिंगटोन, यहाँ पे आपको अगर इसको बढ़ाना है तो यहाँ पे इसको कर सकते हैं। और दोस्तों कॉल आता है, आप बात करते हो तो यहाँ पे जो है आवाज़ नहीं सुनाई देता, तो यहाँ पे आपको ये भी चीज़ें कर लेनी ताकि कॉल आए तो वो भी आपको पता चले। एडवांस सेटिंग में आना है तो यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं, ये सब कुछ तो आपको मालूम ही होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक बार दोबारा से मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको देखो नीचे आपको आएंगे तो एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे सिम एंड नेटवर्क सेटिंग का। सबसे पहले दोस्तों आपको बात करते समय अगर कॉल पे आपको जो है यहाँ पे आवाज़ नहीं सुनाई देता, तो मेन कारण आपके मोबाइल नेटवर्क से हो जाता है। कॉल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर लेना है। सिम नेटवर्क सेटिंग का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक करके उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डाटा एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन आता है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे जो भी सेटिंग है आपको उसी सेटिंग को फॉलो करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से एक बार बैक करेंगे और यहाँ पे देखो इंटेलिजेंट नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन आता है। यहाँ पे दोस्तों स्मार्ट नेटवर्क एलोकेशन का ऑप्शन आएगा, इसलिए दोस्तों अगर आपका ऑफ होगा तो इसको ऑन कर लीजिएगा। जैसे ऑन करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे क्या होता है, प्रोफेशनलिटी देख सकते हो, गारंटी नेटवर्क रिसोर्स फॉर करेंट ऐप, यानी कि दोस्तों आपका किसी भी तरीके से आपका जो है नेटवर्क कैप्चर करेगा आपका मोबाइल, और आपको कभी भी बात करने में दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पर देख सकते हो स्मार्ट डबल चैनल, ये आपके लिए कुछ नहीं है, यहाँ से बैक कर देंगे। मेन सेटिंग ये था दोस्तों, इंटेलिजेंट नेटवर्क ऑप्टिमाइजेशन में आपको ऑन करना होगा, जिससे आपको जो है जब भी बात करेंगे तो आपको जो है अच्छे से कॉल पे बात हो जाएगी। दूसरी बात दोस्तों, अगर आप यहाँ पे आपके मोबाइल में नेटवर्क नहीं होता है, उसके वजह से भी आपको कॉल करने में जब बात करते हैं तो आवाज़ नहीं आता है, तो दोस्तों आपको एक बार कॉल को कट करके आपको यहाँ से एक फ्लाइट मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करके इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑन को ऑफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हो आपका अच्छे से नेटवर्क यहाँ पे देखने को मिलेगा, और दोस्तों आपके मोबाइल में पूरा अच्छा नेटवर्क रहेगा, जिससे दोस्तों आपको बात करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर इससे भी आपको थोड़ा भी प्रॉब्लम होता है तो आप एक अच्छे नेटवर्क में जाइएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपने जो है पावर वाले आप बटन को ऑफ करना है और रिस्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके रिस्टार्ट कर लेना है, जिससे अगर आपको यहाँ पे कोई भी नेटवर्क सेटिंग में प्रॉब्लम होती है वो भी आपका सही हो जाएगा। इतना करने के बाद दोस्तों नहीं सही होता है तो मेन सेटिंग आपको करना है क्या, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। यहाँ पे ऊपर में सर्च में लिख देना है रिसीट, ठीक है, यहाँ पे रिसीट लिखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रिसीट के ऑप्शन पे ऊपर वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रिसीट फ़ोन का ऑप्शन आएगा, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग देखने को मिलते हैं। वाईफाई सेटिंग ऑप्शन देखने को मिलता है, आप यहाँ रिसीट कर सकते हो। ऐप का ऑप्शन देखने को मिलता है, ऐप पर रिसीट कर सकते हो, या फिर रिसीट कैलिब्रेशन पैरामीटर, इस पर आप क्लिक कर सकते हो। और इरेज ऑल डाटा, तो दोस्तों किसी किसी में यहाँ पे नेटवर्क जो है सेटिंग का इरेज आता है केवल सेटिंग के लिए, तो दोस्तों उसी के सामने आपको क्लिक करके जैसे क्लिक करेंगे रिसीट जो है नेटवर्क का ऑप्शन आएगा,
इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से दोस्तों आपको 100% यहाँ पे वो चीज़ें देखने को मिल जाएँगी और आपको अच्छे से बात करने को में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इस तरीके से दोस्तों हमारे बताए गए स्टेप को जो-जो मैं बताया उसको फ़ॉलो करते हो, तो आपको जो है कॉल पे बात करते समय जो आवाज़ जो नहीं आता है वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में दोस्तों बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट वीडियो मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टेक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।